ये देखो बच्चों, टाइगर। टाइगर को हिंदी में बाघ कहते हैं। टाइगर भारत का राष्ट्रीय पशु है। इसकी धारियाँ इसे जंगल में छुपने में मदद करते हैं और ये बहुत तेज और ताकतवर शिकारी होता है। टाइगर यानी बाघ। ये देखो बच्चों, लोयन। लोयन को हिंदी में शेर कहते हैं। शेर जंगल का राजा कहलाता है और नर शेर की चेहरे पर बड़ी बड़ी जटाएं होती हैं और ये झुंड में शिकार करता है। लोयन यानी शेर। ये देखो बच्चों, एलिफेंट। एलिफेंट को हिंदी में हाथी कहते हैं। हाथी धरती का सबसे बड़ा स्थलीय जानवर है। इसके बड़े बड़े कान, लंबी सूंड और मजबूत दांत होते हैं, जिनका इस्तेमाल ये पेड़ डालियां तोड़ने और पानी उठाने में मदद करता है। एलिफेंट यानी हाथी। ये देखो बच्चों, जेब्रा। जेब्रा को हिंदी में जेब्रा कहते हैं। जेब्रा के शरीर पर काली और सफ़ेद धारियाँ होती हैं। ये झुंड में रहना पसंद करता है और बहुत तेज दौड़ भी सकता है। जेब्रा यानी जेब्रा। ये देखो बच्चों, डियर। डियर को हिंदी में हिरण कहते हैं। डियर, इसके सिर पर सींग होते हैं और ये बहुत तेज दौड़ता है। ये झुंड में रहना पसंद करता है। डियर यानी हिरण। ये देखो बच्चों, बेयर। बेयर को हिंदी में भालू कहते हैं। ये शहद खाना बहुत पसंद करता है और सर्दियों में लंबे समय तक सोता है, जिसे शीत निद्रा कहते हैं। बेयर यानी भालू। ये देखो बच्चों, कंगारू। कंगारू को हिंदी में कंगारू ही कहते हैं। ये कंगारू ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। इसके पेट पर एक थैली होती है, जिसमें ये अपने बच्चे को रखता है। ये देखो बच्चों, जिराफ। जिराफ को हिंदी में जिराफ कहते हैं। ये दुनिया का सबसे ऊंचा जानवर है। इसकी लंबी गर्दन और पेड़ों की ऊंची पत्तियां खाने में मदद करती हैं। ये देखो बच्चों, मंकी। मंकी को हिंदी में बंदर कहते हैं। ये पेड़ों पर चढ़ने और झूलने में माहिर होता है और बहुत शरारती भी होते हैं। मंकी यानी बंदर। ये देखो बच्चों, वुल्फ। वुल्फ को हिंदी में भेड़िया कहते हैं। वुल्फ ये झुंड में रहना पसंद करता है और शिकार करता है। इसकी हुआ हुआ की आवाज़ जंगल में गूंजती है। ये देखो बच्चों, लेपर्ड। लेपर्ड को हिंदी में तेंदुआ कहते हैं। ये पेड़ों पर चढ़ने में माहिर होता है और अपने शिकार को अक्सर पेड़ पर लटका देता है। ये देखो बच्चों, राइनोसोरस। राइनोसोरस को हिंदी में गैंडा कहते हैं। इसके नाक पर बड़ा सींग होता है और ये दलदली क्षेत्रों में घास के मैदानों में पाया जाता है। ये देखो बच्चों, फॉक्स। फॉक्स को हिंदी में लोमड़ी कहते हैं। लोमड़ी बहुत चालाक होती है और रात में शिकार करना पसंद करती है। ये देखो बच्चों, क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल को हिंदी में मगरमच्छ कहते हैं। ये नदी और झील में पाया जाता है और पानी के अंदर छिपकर शिकार पर हमला करता है। ये देखो बच्चों, कैमल। कैमल को हिंदी में ऊंट कहते हैं। यह रेगिस्तान का जहाज कहलाता है। इसकी कुबड़ में चर्बी जमा रहती है, जिससे ये लंबे समय तक बिना पानी के रह सकता है। ये देखो बच्चों, बाइसन। बाइसन को हिंदी में जंगली भैंसा कहते हैं। ये बहुत ताकतवर होता है और ये झुंड में रहना पसंद करता है। ये देखो बच्चों, हाइना। हाइना को हिंदी में लकड़बग्घा कहते हैं। ये अपने जोरदार हंसी जैसे स्वर के लिए जाना जाता है और ये अक्सर झुंड में शिकार करता है।
ये देखो बच्चों, पांडा। पांडा को हिंदी में पांडा कहते हैं। ये बांस खाना बहुत पसंद करता है और बहुत ही प्यारा जानवर होता है। ये देखो बच्चों, जैकल। जैकल को हिंदी में सियार कहते हैं। ये रात में ज़्यादा सक्रिय रहता है और झुंड में घूमता है।